कलाकार प्रकृति से प्राप्त हुई चीजों से कितनी सुंदर वस्तुएं बनाते हैं। बांस, जो खुद प्राकृतिक रूप से उगता है, उसकी संरचना और लचीलापन कारीगरों को अद्भुत वस्तुएं बनाने की प्रेरणा देता है। सबसे पहले कारीगर बांस को चुनते हैं और उसे सही आकार में काटते हैं। फिर उसे धूप में सुखाया जाता है ताकि उसकी मजबूती और बढ़े। इसके बाद शुरू होता है शिल्प का असली जादू। हर टुकड़ा हाथों से आकार दिया जाता है, बिना किसी मशीन की मदद के। कारीगर बांस की सुंदरता और ताकत का इस्तेमाल करके टोकरी, कॉफी मग, टी होल्डर, फोन स्टैंड, पंखा और सजावट के सामान बनाते हैं जो पर्यावरण के अनुकूल होते हैं। ये शिल्प न केवल प्रकृति से प्रेरित हैं, बल्कि हमारे जीवन में भी एक प्राकृतिक स्पर्श लाते हैं।